क्या आपने कभी ऐसा शिकारी देखा है जो बर्फ में ऐसे गायब हो जाए जैसे वो कभी था ही नहीं? स्नो लेपर्ड यानी हिम तेंदुआ हिमालय की ऊंचाई पर रहने वाला एक रहस्यमयी शिकारी है। इसकी सफेद धुंधली फर इसे बर्फ में पूरी तरह छुपा देती है। इसके चौड़े पंजे बर्फ पर दबाव नहीं डालते, जिससे ये बगैर आवाज किए चल सकता है। शिकार को इसका आभास तब होता है जब बहुत देर हो चुकी होती है। स्नो लेपर्ड को द ग्रोस्ट ऑफ द माउंटेन्स कहा जाता है। एक ऐसा शिकारी जो दिखता है तो बस एक झलक और फिर गायब हो जाता है।